We'll wait for some time, 5 or 10 minutes, and then we'll start. Actually, the experiment is small, so I'll explain you that.
Should we start now? Yes, sir. Yes, sir. Basically, group A experiment we have completed. Now we are moving toward group B experiments. The thing is for group B experiment, you should have the knowledge of next unit, which is a sequential circuit. But as of now, we have not started with that. Maybe from Thursday, we are going to start with that unit. So what I'm going to do is, I'm going to explain the basic thing in that, so that you can able to get the experiment. Fine. We are going to learn that on new platform. Today we are going to perform the experiment on this one. Can somebody read it? It is felstad.com. Are you able to see the screen? Yes, sir. Yes, sir. Yes. So it's felstad.com. We are going to perform this over here. See, till your college is not open, we have to find out different software platforms where we can perform our all digital logic experiments. I guess one or two more platform I'm going to share with you in our subsequent experiments. So till now three platform I've shared. This is the fourth one, two or three more. So five or six platform you will be knowing at the end of this practical, at the end of this subject practicals. And till then, the platform which you find comfortable, you can perform your experiment on that. If college get open, then we are going to perform these experiments on our hardware kits. Yes. So basically, we are going to perform 2-bit asynchronous counter. 2-bit asynchronous counter. Now, first of all, two-bit asynchronous counter. What is this 2-bit asynchronous counter? So I'm saying about 2-bit asynchronous counter means asynchronous counter. So basically, when we talk about counter, counter means what? It is going to count. Count means going to count 0, 1, 2, 3, likewise. So it is going to count. But the counting we are going to see on the circuit is in this way. For 0, 0, it is going to show 0, 0. For 0, 1, for 1, it is going to show 0, 1. For 1, 2, it is going to show 1, 2. For 3, it is going to show 1, 1. So basically, it is going to show the countings. That's why we call such circuits as counters. The circuit which shows the counts is called as counters. Now, what is the meaning of 2-bit? 2-bit means it is going to show the counting from 0 to 3. That is counting. Matlab, 2 raised to power 2 minus 1. So, 3. Up to 3 count, it is going to show the count. What is 3-bit counter? 3-bit counter means it is going to show up to what point? From 0, 0, 0 to 1, 1, 1. So from 0 to 7, it is going to show. Why so? Why so? Because after 3, if we go, then it is not possible to represent after 3 in 2 bits. We require 3 bit to represent after 3. So how we represent 4? We represent 4 as this one, this way. So here it is. This is 4. So that's why this is 3 bit.
So till this, it is 2-bit counter because it is counting up to 2 bits. After this, 3 bits come, and the last 3-bit is 111. After this, it is 1000. So it is 4-bit. So till this, it is 3-bit only. Are you getting it? Yes, sir. I'm saying it's like counter. Circuit is counter. So it is going to count. क्या करेगा? Count करेगा. इसके अंदर होते क्या है इसके अंदर? तो इसके अंदर flip flops होते हैं. फ्लिप फ्लॉप्स होते हैं, मतलब क्या हो गया? फ्लिप फ्लॉप्स का मतलब क्या हो गया? कि फ्लिप फ्लॉप एक ऐसी सर्किट होती है जो कि 1 bit ऑफ इंफॉर्मेशन को स्टोर करती है. 1 bit ऑफ इंफॉर्मेशन को ये स्टोर करती है, ये फ्लिप फ्लॉप. 1 bit ऑफ इंफॉर्मेशन मतलब क्या हो गया? या तो 0 या तो 1. मतलब एक फ्लिप फ्लॉप 0 एट अ टाइम स्टोर करेगा या तो 1 एट अ टाइम स्टोर करेगा. अगर 2 bit स्टोर करना है तो हमें 2 flip-flops चाहिए, ठीक है. 4 bit स्टोर करना है तो 4 flip-flops चाहिए, ठीक है. सो काउंटर्स के अंदर फ्लिप फ्लॉप होते हैं. फ्लिप फ्लॉप के बहुत सारे टाइप्स है. फ्लिप फ्लॉप में आता है आपका SR फ्लिप फ्लॉप, JK फ्लिप फ्लॉप, डी फ्लिप फ्लॉप एंड टी फ्लिप फ्लॉप. तो चार टाइप्स है उसके, ठीक है. तो हम लोग आज जो परफॉर्म करने वाले हैं वो 2-bit काउंटर का एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने वाले हैं. और उस 2-bit काउंटर में हमें JK फ्लिप फ्लॉप यूज करने वाले हैं. इन सारे फ्लिप फ्लॉप को हम लोग बाद में डिटेल्स में देखेंगे. So let me start with this. अगर आपने ये प्लेटफॉर्म ओपन करते समय खाली felstead.com डाला तो अलग ओपन होता है. felstead.com/circuit डालो, ये डालने पे इस टाइप का विंडो आएगा. इसमें बेसिक सर्किट ऑलरेडी गिवन है. हम लोगों को नया सर्किट इम्प्लीमेंट करना है तो हम लोग सर्किट्स में जाएंगे. ये रिकॉर्डिंग में चल रहा है आपका. सो वॉट आई एम गोइंग टू डू इज आफ्टर दैट आई एम गोइंग टू शेयर विथ यू दिस सो यू कैन एबल टू गेट इट. Now, ये this is like इसका विंडो जो है छोटा है अभी. तो मैं फुल स्क्रीन वर्जन नीचे में देख सकते हो. फुल स्क्रीन वर्जन है अभी. फुल स्क्रीन वर्जन में आ गया. इसको मैं साइड में रख देता हूँ फिलहाल. क्या करना है? सर्किट में जाना है. आफ्टर दैट गो इन ब्लैंक सर्किट. आफ्टर गोइंग ऑन द ब्लैंक सर्किट we have to take JK flip flop. So logic gates, input and output, digital chips. So yahan pe JK flip flop hai. Digital chips mein we have to go and JK flip flop. So yahan pe ek JK flip flop aa gaya, yahan pe dusra JK flip flop aa gaya. Now what you have to do is ये एक J इनपुट होता है, एक K इनपुट होता है. एग्जैक्टली आपको अभी नहीं समझेगा, बट अभी ऐसा समझ के चलो कि एक सर्किट है जो कि डेटा स्टोर करती है. इसके 2 आउटपुट होते हैं, एक Q होता है और एक Q कॉम्प्लीमेंट होता है. हमारा एक्चुअल आउटपुट जो होता है वो Q रहता है, ठीक है. बट उससे कॉम्प्लीमेंट्री आउटपुट भी यहाँ पे गिवन रहता है. अभी क्या करना है? हम लोग असिंक्रोनस ड्रॉ कर रहे हैं. तो ये जो होता है ना, ये पार्ट, ये क्लॉक रहता है. ये बीच वाला जो पार्ट है ना, इसको क्लॉक बोलते हैं हम लोग. तो असिंक्रोनस में क्या होता है? असिंक्रोनस में एक को हम लोग क्लॉक देते हैं पहले वाले को, और इसका जो आउटपुट आता है पहले वाले को वो दूसरे के क्लॉक को देते हैं.
फिर इसका जो आउटपुट होगा वो तीसरे के सर्किट क्लॉक में देंगे अगर आगे कनेक्टेड है तो. सो दिस इज असिंक्रोनस. सिंक्रोनस क्या होता है कि हम एक क्लॉक ले लेंगे और उसी क्लॉक को एट ए टाइम सभी को कनेक्ट कर देंगे, सभी के क्लॉक को कनेक्ट कर देंगे. तो यहाँ पे जे और के जो है टर्मिनल वो इनपुट टर्मिनल है, क्यू एंड क्यू बार जो है वो आउटपुट टर्मिनल है, और ये जो बीच में जे के वो आपका हो जाता है क्लॉक. यस, नाउ व्हाट वी हैव टू डू इज क्लॉक कनेक्ट करने के लिए इनपुट एंड सोर्स में जाने का, उधर एड क्लॉक है. तो वहां से क्लॉक ले लेना, ठीक है. ये क्लॉक यहां से ले लिया मैंने, कहां पे वापस से देखो, ड्रॉ में इनपुट एंड सोर्स, इनपुट्स एंड सोर्सेस, एड क्लॉक. बाद में क्या करना है आपको, पहले वायर लेना है, एक एड वायर, ड्रॉ में एड वायर है. करना क्या है उससे, तो ये जेके को इनपुट को शॉर्ट कर देना है. जेके को इनपुट को शॉर्ट कर देना है, ठीक है. वैसा ही इसको शॉर्ट कर देना. इसको शॉर्ट कर दिया. अभी क्या करना है, ये जो है इसका आउटपुट, इसका नेक्स्ट क्लॉक को दे देने का, दे दिया. अभी क्या करना है, इसको और इसको हम लोग वन इनपुट देंगे, मतलब हाई देंगे हम लोग प्लस फाइव. तो वोल्टेज सोर्स देने वाले हम लोग इनपुट सोर्स को ये प्लस फाइव वोल्ट हो गया, इसको भी देना पड़ता है हमें. तो हम लोग क्या कर रहे हैं, यहां से वायर लिया, यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, ठीक है. तो इसको भी 5 वोल्ट चला गया, दोनों को 1-1 इनपुट दे दिया हम लोगों ने. 5 वोल्ट मींस हाई, ठीक है. अभी आउटपुट कहाँ से मिलेगा, तो एक आउटपुट यहाँ से मिलेगा और दूसरा आउटपुट हमें यहाँ से मिलेगा. तो मैं आउटपुट वो ले लेता हूँ. आउटपुट कैसे लेने का, लॉजिक गेट्स इनपुट एंड आउटपुट, एड लॉजिक आउटपुट, वो लेना है. अभी आप इसको रीड करो. रीड कैसे करना है बताता हूं मैं आपको. This is our Q1. This is our Q0. So how we keep this? We keep this in this way. Q1, Q0. Lower significant bit यहाँ पे होता है, higher significant bit यहाँ पे होता है. तो कैसे होता है वो? तो आप देखो इसको. अब starting से देखो यहाँ पे. ये LL है. बाद में एच एल है, फिर एल एच है, फिर एच एच है. तो ये 0-0 है. मैं इसको अच्छे से करके दिखाता हूँ आपको. क्यू नॉट हमारा इधर है, क्यू नॉट हमारा इधर है, मतलब ये इधर, ये वाला क्यू वन इधर है. एल एल हो गया,
LH हो गया, HL हो गया एंड HH हो गया। ठीक है, देखो यहाँ पे L, देखो दिखाता हूं मैं LL, बाद में यहाँ पे देखो LH, फिर HL, फिर HH। तो ये LL मतलब 00 लो, ये 01, ये 10, ये 11। तो दो बिट के लिए दो जेके फ्लिप फ्लॉप यूज किए मैंने, एंड रीडिंग ऐसे लेने की Q1 यहाँ पे एंड Q0 यहाँ पे। तो LL मतलब 0, H मतलब हाई। तो ये क्या इंडिकेट कर रहा है, ये 0 इंडिकेट कर रहा है, ये 1 इंडिकेट कर रहा है, ये 2 इंडिकेट कर रहा है एंड ये 3 इंडिकेट कर रहा है। सो दिस इज काउंटर, 2-bit asynchronous काउंटर। ये समझ में आया क्या आप लोगों को? हेलो, यस सर। कुछ है ना, ये काउंटिंग दिखा रहा है इसीलिए उसको काउंटर बोलते हैं हम लोग। अभी आप लोग जब इंप्लीमेंट करोगे तो आपको आउटपुट नहीं आ सकता है, उसका रीजन एक बताता हूँ मैं आपको क्या है। यहाँ पे ये डॉट्स दिए हुए हैं, उसको आप जब इसको वहाँ पे आप कर्सर ले जाते हो ना, डॉट्स वहीं से कनेक्शन करने की है आप लोगों ने। इसका ये यहाँ से कनेक्टेड है, बट यहाँ से आपने वायर लिया, अलाउ तो करेगा आपको, लेकिन वो कनेक्शन प्रॉपर नहीं रहती है। तो एक दो बार करने पर वो आपको आ जाएगा। हाँ, यू आर आस्किंग समथिंग सर, मतलब ये समझा, बट उसके पीछे का सर वो जो कुछ पता नहीं, फ्लिप फ्लॉप वगैरह क्या होता है, हमें कंप्लीटली अनअवेयर। मैं 5 या 6 लेक्चर ले लूंगा थर्ड यूनिट के ऊपर। ओके, मिनिमम, ज्यादा भी हो सकता है, 8-10 लेक्चर भी लग सकते हैं थर्ड यूनिट के ऊपर। 8-10 लेक्चर लेने के बाद आपका काउंटर का पार्ट स्टार्ट होगा, एंड 2 या 3 लेक्चर स्टार्ट के बाद आपका फ्लिप फ्लॉप स्टार्ट होगा। ओके, फिर सर तब तक तो ये समझेगा ही नहीं, मतलब until and unless theory और implementation है। implementation अभी क्या हो गया, अगर मैं आपके जो 2 यूनिट के ऊपर जो प्रैक्टिकल्स थे वो ले लिए मैंने, तो ये था एक, मैं स्कीप करता, लास्ट ट्यूजडे भी ऐसे ही हो गया था, तो अभी आज का भी स्कीप, फिर कल का भी स्कीप। सो अभी एक वीक पूरा स्कीप करने से तो अच्छा है कि मैं स्टार्ट तो कर दिया। सर मतलब ये सिर्फ वैसे कॉपी पेस्ट करके करने का, क्या समझ लेने का ना भाई, काउंटिंग दिख रहा है आपको समझ में, जब कॉन्सेप्ट पढ़ोगे आप तो जेके क्या वर्क करता है ये आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है सर, तो अभी ऐसा नहीं बोल रहा मैं रट लो या ऐसा कुछ कर लो, बट आप ये इस वजह से, ये प्लेटफॉर्म पे इस वजह से इंप्लीमेंट किया जाता है। ओके सर, और बताता हूँ मैं, जब भी आप आगे फर्दर स्टडी करोगे या कोई प्रोजेक्ट करते हो या कुछ भी करते हो, तो प्रोजेक्ट के लिए क्या होता है, ये तो अभी बी लेवल पे, थर्ड ईयर पे तो ठीक है आपको इजी जाएगा, बट आगे जाके जब भी आप कुछ बात करोगे ना, तो ये क्या बोलते हैं, डू यू हैव इम्प्लीमेंटेड दिस प्रोजेक्ट, तो आप बोलोगे सर इट रिक्वायर्स 50 lakhs और 5 lakhs ऑफ अमाउंट टू एग्जीक्यूट एनी प्रोजेक्ट, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दिस प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल इज ओवर नाउ। सो व्हाट दे आर गोइंग टू टेल यू, Simulation is always advisable. तो सिमुलेशन बेस्ड रिजल्ट्स भी अगर आपके पास रहते हैं ना, तो भी वो कंसिडर किया जाता है। तो आपके पास भले ही हार्डवेयर नहीं है, कुछ नहीं है, सपोज आपको बोला होता 2-bit काउंटर के लिए, तो अगर हम लोगों ने हार्डवेयर पे उसको इम्प्लीमेंट किया होगा, यहाँ पे आके आप हार्डवेयर पे इम्प्लीमेंट कर सकते हो, बट हार्डवेयर पे इम्प्लीमेंट करने के लिए उसका किट चाहिए, ICs चाहिए, सब चाहिए। तो आप तब तक सिमुलेशन में करके दिखा सकते हो कि सर सिमुलेशन में 2-bit काउंटर रन हो रहा है, यहाँ पे रन हो रहा है, तो हार्डवेयर में भी इम्प्लीमेंट होगा ही। तो आपके पास ये भी रिजल्ट जो होता है ना, वो काउंट किया जाता है ऐसा। जैसे कि felstat.com है, वैसे मैंने जो भी प्लेटफॉर्म बताया आपको, वर्चुअल लैब बताया है,
देन सर्किट वर्ड बताया है और भी टिंकर कैड बताया है, तो सारे के सारे आप इम्प्लीमेंट कर सकते हो, सारे रिजल्ट्स वैलिड रहते हो। इस एक्सपेरिमेंट को जो मैंने अभी करवाया है, दिस इज योर एट्थ एक्सपेरिमेंट और एट्थ एक्सपेरिमेंट एंड ग्रुप बी का सेकेंड एक्सपेरिमेंट है ये। उसके दो पार्ट है, एक 2-बिट है और एक 3-बिट है। तो 2-बिट का आज ले लिया है, कल 3-बिट का ले लेंगे हम लोग, ठीक है। तो इस वीक में ये एक्सपेरिमेंट आपका कवर हो जाएगा सर। हाँ सर, हमें ये जेके फ्लिप फ्लॉप कहाँ पे दिखता है? कहाँ पे दिखता है मतलब, ये यहाँ पे ड्रॉ पे जाने का, डिजिटल चिप्स पे जाने का एंड ऐड जेके फ्लिप फ्लॉप। मैं वैसे मैं यूट्यूब पे डालने वाला हूँ, वहाँ पे लिंक शेयर कर, लिंक आपको मिल जाएगा, मैं आपको पर्सनली भेज दूंगा, आप आपके उस पे डाल दो। ओके सर, चलेगा। मैंने इसको स्क्रीन को मैक्सिमाइज किया हुआ है। I'll share with you the attendance and then you can go.